दोस्तों, आज की जो वीडियो है वो स्टेट ऑफ कन्फ्यूजन की वीडियो है। मतलब कि साइरप के बारे में। ऐसी सिरप यानी कि बहुत सारे ऐसे पेशेंट जिनको वो बोलते हैं कि मुझे कफ भी आ रहा है, सूखी खांसी भी है, कोई बोलता है ब्रोंकाइटिस में कफ जमा हुआ है, बोलता है ट्रेकियाइटिस है। मतलब किसी भी तरह की कोई सी भी खांसी हो, उसके लिए एक साइरप बताने वाला हूँ। कोई आयुर्वेदिक नहीं है, कोई एलोपैथिक नहीं है, होम्योपैथिक साइरप। अब आप कहेंगे बूंद डाल के पीना है, जी नहीं। होम्योपैथिक साइरप, कंसंट्रेट साइरप, लगभग 10 से 12 फॉर्मूलों के एसोसिएशन से, यानी कि उनके मिक्सअप से कहें तो उन सबके मिक्सचर से बना हुआ एक साइरप। स्टोबल एसबीएल कंपनी का वर्ल्ड क्लास होम्योपैथिक, एसबीएल सबसे अच्छी ब्रांड है, उसी का एक साइरप स्टोबल, जिसके अंदर 8 से 10 फॉर्मूले इंक्लूड है। जो कोई किसी का काम है एलर्जी को कम करना, किसी का काम है कफ को गलाना, किसी का काम है कफ को निकालना, किसी का काम है कफ को यूरिन के थ्रू निकालना, किसी का काम है स्टूल के थ्रू निकालना, किसी का काम है मुंह से निकालना। मतलब कि सबसे बेस्ट चीज़ सबल स्टोबल कफ साइरप मात्र, अच्छा आप इसकी एमआरपी सुनिए कितने का पड़ता होगा। इतना अच्छा काम कर रहा है, कितने का पड़ता है? 65 रुपये, मात्र 65 रुपये का है। और इतना अच्छा इसका रिजल्ट है, आप एक बार लेकर देखिए। 65 रुपये में कुछ नहीं जाता है। लेकिन अब हाँ, अगर अपन नॉर्मल बिना किसी डॉक्टर की सलाह के अगर आप लेना चाहते हैं तो अपन क्या करेंगे, मेडिकल पर जाएंगे और वहाँ से लेंगे। तो आप एक बार ऑर्डर करके देखिए, ऑनलाइन भी आ जाता है, 1 mg पर अवेलेबल है स्टोबल। इसका काम जो मैंने आपको बताया दिया, ये कितनी चीज़ों में काम करता है एक बार और आपको बता देता हूँ। ड्राई कफ निकालेगा, प्रोडक्टिव कफ निकालेगा, स्मोकर कफ निकालेगा, और उसके बाद ब्रोंकाइटिस और ट्रेकाइटिस जो रहता है, जहाँ पर सांस लेने में भी तकलीफ आने लग जाती है पेशेंट को, वहाँ तक भी ये मदद करता है। बहुत बेस्ट इसका रिजल्ट है। कैसे उपयोग करना है? एक ढक्कन छोटा वाला हो तो 2 ढक्कन, बड़ा हो तो 1 ढक्कन, आधी कटोरी पानी में, कुनकुने पानी में सुबह और शाम आपको खाली पेट लेना है। क्योंकि होम्योपैथिक खाली पेट इसलिए दी जाती है क्योंकि मुंह में से कोई बदबू ना आने पाए, इसलिए होम्योपैथिक अच्छे से काम करती है। कच्चा प्याज वगैरह इसमें बंद रहता है, तो आप इसका उपयोग कर सकते हैं। एक बार उपयोग करके देखिए, मैं बता रहा हूँ आपको इतना बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा कि आप भी कहेंगे कि नॉर्मल अगर हमें ज़्यादा समस्या नहीं हो और सीधे से हम किसी मेडिकल से बाय कर रहे हैं तो आप ये जाकर साइरप उठाएं, ताकि आपको आगे जाकर तकलीफ ना है। और अगर ज़्यादा ही बीमारी है तो आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। कि अगर मान लो किसी को टाइफाइड है, उसकी वजह से खांसी चल रही है, या फिर सर्दी है, या फिर और कोई इन्फेक्शन होने वाला है। खांसी, लोग समझते हैं कि खांसी एक बीमारी है, लेकिन ऐसा नहीं है। खांसी एक इंडिकेटर है, हमारी बॉडी का एक इंडिकेटर है। खांसी हमें बताती है कि हमारे शरीर में इन्फेक्शन हो गया है, समझ रहे हो। खांसी एक इंडिकेट करता है हमें, हमारे शरीर को, हमको बताता है कि हाँ हमारे शरीर में कहीं ना कहीं इन्फेक्शन हो गया। तो वो खांसी है, कोई बीमारी नहीं, लेकिन उसको सही करना है। तो आप उस कफ जम जाता है खास कर, तो उसको निकाला जाता है साइरप की मदद से। और वो साइरप मैं आपके लिए लेके आया हूँ, स्टोबल कफ साइरप। बहुत बेहतरीन रिजल्ट है, मात्र 65 रुपये की। एक बार लेकर जरूर देखिए और मुझे कमेंट बॉक्स में इसका रिजल्ट जरूर बताएं। तो आज की वीडियो में इतना था, मिलते हैं अगली और नई वीडियो में। थैंक यू।